क्या आप भी अपना पॉडकास्ट बनाने की सोच रहे हैं तो एंकर ट्राई कीजिए। ये फ्री है। इसमें कई सारे ऐसे टूल्स हैं जो आपको अपने फ़ोन पर और कंप्यूटर पर रिकॉर्ड और एडिट करने की फैसिलिटी देते हैं। आप अपने पॉडकास्ट को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं जिससे इसे स्पॉटिफाई और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर सुना जा सके। डाउनलोड कीजिए फ्री एंकर ऐप या विजिट कीजिए anchor.fm। बुक्स दैट स्पीक में आप सभी का स्वागत है। हकीम साहिब ने रमजान का उपवास रखा है और उन्हें हिचकियां लग गई है। वो पानी तो पी नहीं सकते। तो हिचकियों वाले हकीम साहिब क्या करेंगे? क्या उनके मरीज अपने प्यारे हकीम की मदद कर पाएंगे? सुनते हैं कहानी हकीम की हिचकियां। ओरिजिनल स्टोरी हकीम्स हिकअप्स बाय प्रथम बुक्स, रिटन बाय यानी कि कहानी लिखी है सदाफ सिद्दीक। चित्रांकन स्टूडियो बाबा की। हिंदी में अनुवाद स्मिति गांधी। कहानी सुना रही है असावरी दोषी। सब्जी बाजार की तंग गलियों में सूखते अचार की पंक्तियों के मध्य में मिट्टी के बर्तनों में चूर्ण और दवाइयां बनाने में मस्त हकीम साहिब दिन भर मरीजों को देखने में थे व्यस्त। शाम तक हकीम के होठ सूख रहे थे, पेट में जोर जोर से धमाके उठ रहे थे। पानी का एक गिलास दिव्य होता, मगर उसका उपवास था और अभी समय नहीं हुआ था। सोडा वाला के धक धक करते दिल की धड़कन जो सुनी तो हकीम ने पाया उसकी नब्ज की गति थी दुगनी। जैसे ही हकीम साहिब ने सफेद मिर्च के नुस्खे की तरफ हाथ बढ़ाया, एक बड़ा सा बुलबुला उनके गले की ओर दौड़ा चला आया। हिट हिट हिट। उई माँ, रोकू अपनी सांस, खींचू अपना कान। हिच हिच। उनकी हिचकियां आई और चली गई। ऐसी परेशानी तो पहले कभी नहीं हुई थी। मच्छी वाली की हल्की पीली आंख की जांच कर हकीम साहिब ने लिखा राई का नुस्खा पर्ची पर। हिच हिच। उई माँ, रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान। मिठाई वाला अपने सीने का मस्सा दिखाने चला आया। हकीम ने कहा हल्दी के लेप से जल्दी ठीक हो जाएगा। हिच हिच। उई माँ, रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान। कड़क टटाक चटक। शांति रखो भाई। हकीम साहिब ने सब्जी वाले के हाथ की हड्डी है बिठाई। हिट हिट। उई माँ, रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान। नन्हा मुन्ना रोता हुआ आया। पेट में बहुत दर्द है, वो कराया। अजवाई और सौंफ में तुम्हारे लिए लाया, केक नहीं खाना, उसको समझाया। हिच हिच। उई माँ, रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान। हिचकियां लेते हकीम ने दुकान को ताला लगाया। जाने के लिए मुड़ा तो हैरान हकीम ने मरीजों को रास्ते में खड़ा पाया। सबके हाथों में थी खाने की रंग बिरंगी थाली। मेरा सदियों पुराना उपाय अचूक है, हर किसी ने कसम खा ली। मच्छी वाली ने पकाया भुनी हुई मछली का मसालेदार भात।
सोडे वाले ने बनाया खास नींबू पानी, फिज और अनार के साथ। मिठाई वाला ले आया टोकरी भर के रोट, कुरकुरे मीठे गले की खराश सके जो रोक। सब्जी वाला लाया करेले, 1 किलोग्राम तोल के, कड़वे और कसैले जो हलक के नीचे धक्का दे। किसका उपाय बेहतरीन है, सब में बहस छिड़ गई। बाहर से कूदा एक भूत, सबकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। मच्छी वाली चिल्लाई, ई! सोडा वाला डर के मारे उछला, हिच हिच। हकीम ने जोर से साफ उगला। हकीम साहिब ने भूत की सफेद चादर खींची, सरपट भागा मुन्ना, आंखें अपनी भींची। क्यों? अरे क्यों? ऐसी शैतानी क्यों है भाती? अम्मा कहती है डर से हिचकियां दूर हो जाती। लेकिन रुकिए, हकीम साहब कहाँ गायब हो गए? अभी अभी तो यही थे, अब कहाँ खो गए? सब ने खुले दरवाजे के अंदर झांका। हकीम साहब का परिवार पालथी मार फर्श पर बैठा था वहां। दिल पर हाथ रख बोले वो, धन्यवाद दोस्तों दयालु भाव के लिए। अब मैं चाहूंगा आप सब भी हमारे साथ खाए पिए। उनका एक ही संकेत काफी था बस। थालियां नीचे रख पालथी मार बैठ गए सब। बेगम, फरिया और रहीम प्याले और थालियां ले आए और सारे परिवार ने सबको कुछ खजूर थमाए। जैसे ही अजान पूरब से निकली, सब ने दावत से अपनी थाली भर ली। अब हिच हिच हिचकिया नहीं मार रहे थे हकीम। मगर रुकिए, ऐसा क्यों लगता है कि खाया है उन्होंने नीम? अरे नहीं, लगता है गले में छोटा बुलबुला गया है फंस और तेजी से दौड़ता हुआ मुंह तक पहुंचने वाला है बस। सांस रोके सब कर रहे थे इंतजार, जैसे हकीम साहिब ने मारी एक बड़ी सी डकार। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। और मिलते हैं बुक्स दैट स्पीक में यूट्यूब पर और बहुत सारे पॉडकास्टिंग चैनल्स पर नई कहानियों के साथ। शुक्रिया, बाय बाय।